ये देखिए प्रोडक्शन से तलवार आया है साउंड क्रिएट करने के लिए। इतना बांध के दिया है जैसे खोलना ही नहीं है। 1 घंटा तो मुझे खोलने को लग रहा है इसको। इसको 1 घंटा पैकिंग करना है। ये देखिए 2 तलवार आई है। ये देखिए ओ सही साउंड जाएगा। दूसरा वाली साउंड अच्छा है निकलने का। टेक करे तलवार साउंड चेक करा जाए। चलो देखते हैं। हाँ हाँ चालू है। माइक दिख रहा है? माइक आ रहा है उसमें? टेक रुक जा। ले प्रैक्टिस वाला सीन तो कहाँ पे देख। डिस्टेंस माइक लेना। हाँ ये देख ये लेफ्ट वाले। अरे ये तो दोनों फाइट पंच कर रहे हैं ना। हाँ वो पंच कर रहा है और वो आपस में फाइट कर रहे हैं। हाँ तो यहाँ पे तलवार है नहीं। हाँ यहाँ पे नहीं, आगे है। ये जब बाहर जाएंगे ना इसके बाद वाला शॉट पे तलवार प्रैक्टिस है। हाँ ये देख ये राइट वाले ये दोनों ठीक है। एक्शन। ये लोग अंदर है ना केबिन के। वो दूसरे जहाँ ले रहे थे वो बाहर थे। थोड़ा भी चले ये लोग जिधर खड़े हो बाहर। अच्छा हाँ तो इनके सुन क्या करना है। या अभिषेक वाला जब सीन आएगा ना तब लेना है। ये लोग केबिन में गए तो छोड़ दे। लेकिन केबिन में भी हल्का फुल्का रख लेंगे लीकेज आ रहा है। जब ये बाहर आएंगे तो ले लेना ठीक है। जाके हाँ ये दरवाजा खोल के निकला यहाँ से चालू हो जा। रेडी एक्शन। हाँ बढ़िया है। बैकग्राउंड में ही है तो दिखता तो है नहीं ठीक है। और है ये सीन में तो नहीं है। आगे किसी रील में? हाँ वो तो रील 4 में है ना। नहीं 4 में 3 का एंड ना। हाँ ले ले जा। फेंकना है ना जमीन पे। वो भी एक ही शॉट है। दिखा दिखा तो सीधा से। हाँ ये फेंकेगा। देखा 1 सेकेंड। हाँ प्ले ठीक है। हाँ एक्शन। ये तो खटारा लग रहा है लेकिन है ओरिजिनल ये। मैंने पहले भी दिए थे अपन। पहले कौन सा? एक और लेना दूसरे तल्लों से भी देता हूँ ना। टेक एक्शन। नॉट बैड। सही था। ओके और कहीं? बस ऐसे इतना ही था। तलवार इतना ही था। इतना ही था। जो है तेज ये संभाल के काम करना पड़ता है।
लग भी जाएगा। इतना ही था। इतना ही था। हाँ। तो चलो तलवार देखते हैं, आगे होगा ना 5, 6, 7 में, तो बाद में देख लेंगे, इसको भेजेंगे नहीं। हाँ अभी क्या बच्चा? हाँ क्या? ये स्टिक लेना है। कौन सा स्टिक? ये कर दिया था आपने। हाँ लेकिन ये स्टिक आई ही नहीं है। हाँ, ये लोगों ने लकड़ी वाला स्टिक भेजा हवलदार का। ओके। टॉय गन का कर ले रिकॉर्ड। कर लेते बच्चे का मशीन गन देख, ये देख, ठपाक ठपाक लोड करो मारो, लोड करो मारो। दिखाता हूँ तेरे को, रुक कैसे। हाँ बेटा, रुक माइक लगाता हूँ सेटिंग। दिखा तो, पहले फायर है ये खटाक मारा ना, टेक। हाँ टेक टेक। पास चाहिए बुलेट का, ठीक है, खाली खटक से नहीं होगा। रेडी? लो माइक के पास करता हूँ, रुक जा, माइक के बाजू से पास होगा ना। रेडी? खटक ज्यादा रहा है, गोली पास नहीं मिल रहा ना। सुन कैसा लग रहा है लगा के? ये लॉक छोड़ दे, ये सब नहीं चाहिए, खाली खटाक मारना ले ले। लॉक लॉक। ओए ये नहीं चाहिए, खाली मारना ले। सिंगल साउंड रखना, मैंने उसमें दिया, बाकी म्यूट करना। हाँ लेकिन एक पास चाहिए था, जुप। एक काम कर, पास अलग से देता हूँ मैं, जुप एक किसी और चीज से बनाता हूँ। हाउ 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 टेक, तो टेक जो पास करता है ना उसके दोनों के बीच से। हाँ अब सिंग करके देख, देख ऐसे देख, खट जुप। और गिरने का बुलेट से अगर हल्का मिलता है तो देख ले। ये देखिए गाइस, इसके बुलेट्स हैं, टॉयज के बुलेट्स हैं। इसको इसमें डाल दिया जाता है इसे। एक तो बुलेट इन लोगों ने उल्टा है, सीधा डाला। ये देखिए, इसको इसमें भर देते हैं बुलेट को। लोड हो गया ये मैगजीन। बस जमीन पे गिरने का चाहिए, मतलब उड़न पे गिरने का तो एक में मारता ही उड़न पे, देखता है कैसा मिल जाता है। ठीक है, रेडी? दूर से मत रुक। रेडी? खाली वो धड़क धुड़क लगने का चाहिए ना तुझे। रेडी? साउंड तो अच्छा है, सुन के देख, गिरने का साउंड अच्छा है। चाहिए पूरा साउंड तो रख सकता है, खटक और गड़गड़ू, ये साउंड यूज करके देख। फटाक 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 फटाक। अरे वो जाके किसी चीज में लगता है ठग। पायलट में? हाँ है ये प्ले अच्छा। मेटल जैसा लगा। हाँ उसमें फायर था इधर ही फायर। हाँ वो फायर है, ठक मारा ना, वो फायर का साउंड है, रिवर्ब के साथ आ रहा है। तो उसके साथ फायर सिंग करना है अपना, और फिर सुन फायर। इन लोगों ने चीट किया है,
किसी और आदमी ने बीच से पास करने के लिए ऐसा फायर किया होगा, नजीक से फायर किया है, हाँ नेचुरल नहीं समझा, बाद में उनका शॉट है वो भाग के आना। हाँ ये लास्ट वाला टेक लिया तूने, लास्ट वाला लगा रहा है? पहले वाला भी नहीं नहीं, लास्ट वाला खाली लगा, लास्ट वाला मैंने दूर से दिया था, वो ठीक रहेगा। गाइस तो ये देखिए गोदरेज का लॉकर आया है साउंड देने के लिए, इसको उठाना बिठाना खोलने का साउंड करना है। अब ये लॉक हो गया है तो देखते इसको, इसमें साउंड आता है पिक पुक पुक पिक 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 पिक, एरर भी आता है, सब साउंड करना है, प्रोडक्शन से आया ये। ठीक है क्या रखना वो? हाँ गाइस ये देखिए पुल्ली का साउंड कर रहे हैं, पुल्ली खींचने का साउंड, पुल्ली से कैसे ये अब एक एक्स्ट्रा करे ट्रैक।